अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू किचन विद नाज। क्या हाल है? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाले हैं वो है देगी चरपाती। चलें उसके इंग्रेडिएंट्स नोट कर लें। उसमें हम इस्तेमाल करेंगे नमक 1 टीस्पून, काली मिर्च 1 टीस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, सुरख मिर्च पाउडर हम उसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून। ये जीरा और अजवाइन 1 टीस्पून है। ये है लहसुन और अदरक पाउडर, ये हाफ टीस्पून ले लें। ये कॉर्नफ्लोर और मैदा है 1 टेबलस्पून, ये हो गया। ये खुश्क धनिया पिसा हुआ 1 टेबलस्पून। लेमन जूस ले लें 5 टेबलस्पून। 3 अंडे ले लें और लेमन येलो कलर ले लें। मैंने सबसे पहले ये चिकन लिया, पूरा चिकन लेके इसको मैंने 2 लीटर पानी लिया, उसमें 5 से 6 टेबलस्पून सिरका डाल के इसको मैंने सोक करके रख दिया 1 घंटे के लिए। इस तरह इसकी चिकन की सारी स्मेल खत्म हो गई, जो इसमें खून वगैरह होता है अलग से ब्लड, वो साफ हो जाता है। फिर मैंने इसको वॉश किया, वॉश करके इसको ड्राई कर लिया। अब हम इस पर कट्स लगाएंगे। ये देखिए कट्स, जरा डीप करके कट्स लगा लें। फिर इन कट्स में अच्छे से हम अपनी मैरिनेशन के लिए जो मसाला हमने बनाना है वो सारा लगाएंगे। अब दूसरी साइड पर भी ऐसे बना लेंगे कट्स। चलिए कट्स हमारे कंप्लीट हो गए। अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए अंडे 3 अदद। इनको अच्छे से मिक्स कर लें। फिर हम इसमें लेमन जूस ऐड कर देंगे। नमक 1 टीस्पून डालेंगे, क्योंकि हमने जब इसको वॉश किया था तब भी सिरके के साथ नमक डाल के तो इसको भिगो के डिप करके रख दिया था। वो भी नमक इसमें एब्जॉर्ब हो गया, इसलिए हम ध्यान से नमक डालेंगे। अब आ गया गरम मसाला पाउडर, काली मिर्च, रेड चिली पाउडर। ये थोड़ा स्पाइसी होता है इसलिए हम इसमें ये 3 टीस्पून डालेंगे। हल्दी पाउडर हाफ टीस्पून। ये जीरा और अजवाइन है हाफ टीस्पून। हाफ टीस्पून ये लहसुन पाउडर और अदरक पाउडर, खुश्क धनिया पाउडर, मैदा और कॉर्नफ्लोर 1 टेबलस्पून ले लें। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। लेमन कलर है हाफ टीस्पून, ये डालें।
ये हमने इसमें 2 टेबलस्पून दही भी ऐड कर दी है। सॉरी मैं बताना भूल गई थी तब। अभी अच्छे से मिक्स कर लें। चलो अब ये देखिए ये अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसमें हम अपना चिकन रखते हैं और इसको अच्छे से ये सारा मसाला लगा देना है। ये कट्स के अंदर भी लगाना है सारा अच्छे से, ताकि अच्छी तरह ये इसके अंदर अब्जॉर्ब हो जाए और अपना फुल टेस्ट दे सारा मसाला इसको। ये बहुत मजे का बनता है। ये आपकी दावतों में मेन डिश हो सकती है। दोनों साइड पे अच्छे से लगाएं। ये होती है ना डाइनिंग टेबल की सेंटर टेबल डिश, सबने ये वही है। ये हमारा हो गया, अच्छे से लग गया। अब इसी मसाले में इसको ओवरनाइट मैरिनेशन के लिए हमने रख देना है, ताकि अच्छे से अंदर इसके मसाले का जो टेस्ट है वो अब्जॉर्ब हो जाए। हमने अपने चिकन को सारा मसाला लगा लिया। लगाने के बाद इसकी ये टांगे यूं अच्छे तरीके से हमने बांध देनी है। फिर अब हम इसको ओवरनाइट मैरिनेशन के लिए रख देते हैं। बहुत जबरदस्त बनेगा। हाँ, अगर आपके पास ज्यादा टाइम नहीं, लेकिन कम से कम इसको 4 घंटे जरूर दे मैरिनेशन के। ये देखें हमारा चिकन ओवरनाइट मैरिनेट हो चुका बहुत अच्छे से। अब हम इसको स्टीम करेंगे, और स्टीम किस तरीके से करेंगे ये देखिए मैं सिंपल। उसमें ये स्टीमर की जाली मिल जाती है, इजी बाजार से अवेलेबल है, ऑलमोस्ट 100 रुपए की। मैंने 1 लीटर पानी डाला है और उसमें ये रख के ऐसे जाली सेट कर इसके ऊपर अब हम अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन रख देंगे और इसको स्टीम देंगे। ये इसको ऐसे हम सेट कर देंगे। चलो नीचे स्टोव ऑन कर दें और ऊपर से कवर कर देते हैं इसको स्टीम के लिए। देखिए चिकन हमारा स्टीम हो चुका है। इसको ठंडा कर लें, और ये वही मसाला है जो ओवरनाइट हमने मैरिनेट किया था, उसी मसाले में मैंने इसको चिकन को रखा है। वो बच गया था, उसको फेंकना नहीं है, दोबारा से इसको इसमें कोट करना है और 10 मिनट रखना है, 10 से 15 मिनट। फिर आप इसको डीप फ्राई कर लेंगे। ये देखिए मैं इसको लगा लूं। ये बहुत मजे का बनता है, जरूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक भी जरूर दीजिएगा। और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और मेरा फेसबुक चैनल भी है किचन विद नाज के नाम से, उसे भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा और लाइक शेयर और कमेंट तो जरूर कीजिएगा। इसकी बहुत ज्यादा फरमाइश थी तो हमने कहा चले इसको इस दफा अपनी ये अच्छे से लग चुका है। इसे हम फ्रेंच फ्राइज और दही के रायते के साथ सर्व करेंगे। ये अच्छे से लग चुका है। इसको 10 से 15 मिनट मजीद रखेंगे, उतनी देर हम स्टोव ऑन कर देते हैं ताकि हमारा ऑयल गर्म हो जाए। बस इसको हमने कलर देना, क्योंकि
चुके, ये स्टीम में डन हो चुका। मैंने इसे ऑलमोस्ट 22 मिनट स्टीम की है। चलिए, ऑयल हमारा गर्म हो चुका। बहुत ज्यादा तेज गर्म ऑयल में नहीं इसको डालना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आराम से इसको इसमें रखें। 5 मिनट एक साइड से हम इसे करेंगे फ्राई, और 5 मिनट्स दूसरी साइड से, क्योंकि हमारी तो डन है उसमें स्टीम में ही। अब सिर्फ हमने शेड देना है, इसलिए हमने इसको फ्राई करना है गोल्डन शेड करके इसको। फिर ये हमारी डन है और हम सर्व करेंगे इसको फ्रेंच फ्राइज के साथ। आप सैलेड में और चीजें भी साथ कर सकते हैं। ये हमारा एक साइड से हो चुका। अब हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, इधर से हो चुका है। अब ऐसे 5 मिनट हमने दूसरी साइड से इसको कर लेना है फ्राई, और ये डन है। इसको ज्यादा डार्क नहीं करना। देखिए कितना प्यारा गोल्डन ब्राउन शेड आ चुका है इसका, और क्रिस्पी क्रंची और जूसी बना हमारा। इधर से भी गोल्डन होना शुरू हो चुका है, दूसरी साइड से भी। बस 2 मिनट और। ये देखिए, अब हमारा फाइनल तैयार हो चुका है। हमने इसको फ्रेंच फ्राइज के साथ सर्व किया है, और साथ में दही की चटनी के साथ। दही में मैंने थोड़ा सा धनिया सब्ज डाला, 2-3 मिर्चें डाली हैं, काली मिर्च और नमक डाले हैं, और इसके साथ ये बहुत मजे का लगता है। आप इसको तंदूरी नान या खमीरी रोटी के साथ सर्व करें। और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और मुझे फीडबैक भी जरूर दीजिएगा। बहुत मजे का बना है, इंशाल्लाह आप लोगों की भी तारीफ ही होगी।
ठीक है, आप जरूर मेरी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और फीडबैक दीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।